हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज़, आज एक बार फिर हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर ने एक नोटिफिकेशन जारी की है रिलेटेड टू JYT पोस्ट कोड 817 कि 12 सितंबर तक जिनके टाइपिंग टेस्ट होने थे वे अब नहीं होंगे। ठीक है, अब जो है 12 सितंबर तक आपकी टाइपिंग स्किल टेस्ट पोस्टपोन हो चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 12 सितंबर तक आपके जो है टाइपिंग स्किल टेस्ट अब नहीं होंगे। और जो हाई कोर्ट में जो केस चला हुआ है, जो हियरिंग चली हुई है, तो कल भी होने वाली है हियरिंग। तो अब क्या जो है डिसीजन होगा 2-3 दिनों के अंदर, तो देखते हैं क्या बनता है। तो उसके बाद ही आपको अपडेट किया जाएगा कि क्या 13 के बाद कंटिन्यू होगी टाइपिंग या फिर नहीं होगी। जिनकी 13 के बाद है या 13 से है, ठीक है, जिनकी 13 से है तो आप अपनी स्ट्रेटेजी बिल्कुल बरकरार रखें। आपको अपनी स्ट्रेटेजी में कोई ढील नहीं देनी है। ठीक है, आपको बराबर से जो है मेहनत करते रहना है। और जिनकी पोस्टपोन हो चुकी है, आपको भी लगातार टच में रहना है। आपको बहुत ही जो है डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आप आधा घंटा पौना घंटा डेली जो है टाइपिंग कर सकते हैं, तो इससे आपको जो है कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा। जब भी आपकी टाइपिंग स्किल टेस्ट होगी तो आप आराम से टाइपिंग टेस्ट जो है क्वालिफाई कर जाओगे। क्लियर? तो गाइज़, थैंक यू। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें जो भी आपकी क्वेरीज है रिगार्डिंग JYT पोस्ट कोड 817। तो गाइज़, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।